रहीम अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की रेसिपी जो है वो है शाही खीर। तो इस तरह का पैकेट जो है वो मार्केट में आता है, शाही खीर वर्मिसली। तो ये बहुत ही आसान है बनाने में, ये बिगनर्स के लिए है जिनको सीवीड में कुछ नहीं आता है। तो हमने यहाँ पे एक पैकेट लिया है शाही खीर का, पतीले में डाला है। देखिए जैसे आप देख सकते हैं कि इसमें जो ड्राई फ्रूट्स होता है वो वही से होता है और सैफ़रॉन के कुछ धागे भी होता है। तो हमें इसमें खाली पानी ऐड करना है। एक पैकेट में हमें 3 गिलास पानी ऐड करना है। तो और हमें कुछ भी नहीं इसमें ऐड करना है और हमें जो इसमें चम्मच है वो कंटिन्यूअसली चलाते रहना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने। तो ये वाली रेसिपी जो है ये बिगनर्स के लिए है, बहुत ही ज़बरदस्त बनती है ये। और इसमें जो खुशबुएँ हैं वो बहुत ही अच्छी आ रही है क्योंकि इसमें सैफ़रन के धागे ऐड होता है। तो इसी के साथ हमने दूसरा गिलास भी इसमें पानी ऐड किया है और कंटिन्यूअसली इसको स्टेयर करना है। तो इसके साथ में हमने इसमें लास्ट वाला जो गिलास है वो ऐड करना है पानी का। तो देखिए जो इसका जो कलर है वो पूरा जो वाइट आ गया है। तो हमें लगता है हमने इसमें दूध ऐड किया है, लेकिन बिल्कुल भी नहीं, इसमें हमने दूध बिल्कुल भी नहीं ऐड किया है। 10 से 15 मिनट हमें जो है इसमें बॉईल करना है। यहाँ पे इसका पहला बॉईल आ गया है, लेकिन हमें इसमें थोड़ा गाढ़ा बनाना है। देखिए आप इसमें जो है गाढ़ापन आ गया है। जब ये ठंडा होगा ये और भी गाढ़ा होगा। तो यहाँ पे जो हमारी फटाफट से बनने वाली शाही खीर रेडी हो गई है। तो अब हम इसको डिश आउट करेंगे। तो अगर आपको आज की हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलता है एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।